डक्टेबल का ब्लू स्टार एसी है। इसमें हमने 300 का नाइट्रोजन भर के गए थे और अभी आप देख सकते हैं कि इसमें लीक कहाँ पे है। एक दिन हो गया, 24 घंटा हो गया इसे होल्ड करके छोड़े हुए। आउटडोर इंडोर हर जगह चेक किया, ऐसा सिस्टम में तो कहीं लीक दिखा नहीं। अभी हम आके देख रहे हैं, ये गेज दिखाओ भाई, गेज दिखाओ। ये आप देख सकते हैं ये गेज पे लीक है, गेज पे। तो कभी ऐसा होता है, सिस्टम ठीक रहता है, हमारा गेज ख़राब रहता है। तो आप टेक्नीशियन भाई से यही गुजारिश है, अपना एक बार गेज भी चेक कर लें ऐसी सिस्टम रहे तो। नहीं तो कभी कभी क्या होता है, हमें लगता है कि सिस्टम में गए लीक है, लेकिन सिस्टम में नहीं रहता है।